الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امام بعد إمام علي مقام إمام حسين رضي الله تعالى عنه كثير خير وصاريه आज उनका अपने बड़े भाई का जो अदब था उनके दिल में बड़े भाई से जो उनकी महब्बत थी उस महब्बत का अंदाज़ और अदब उनकी तलीम जो करते थे आइए उस सिलसिले में एक वाक़ा मैं अर्ज़ करने की कोशिश करता हूँ सखी इबन सखी शहज़ादा अली इमाम मुजतबा रही ते एक मरतबा किसी शख्स ने कुछ मांगा तो आपने फ़रमाया तीन सूरतों के सिवा किसी से मांगना जायज़ नहीं वो सूरतें भी समात फरमा लीजिए नंबर एक बहुत ज़्यादा कर्जा नंबर दो फकीर बना बनाने वाली गुरबत और नंबर तीन बहुत ज़्यादा जमान उस शख़्स ने अर्ज़ की मैं इन में से एक वजह से आया हूँ आप रदी अल्लाह तु ने उसके लिए सो दिनार यानी सोने के सिक्के देने का हुक्म इरशाद फरमा दिया फिर उसने इमाम आल मकाम इमाम रदी अल्लाह कुछ मांगा तो आपने भी भीख मांगने के मुतालिक उससे वही बात फरमाई जो इमाम हसन रदी अल्लाह फरमाई थी उसने वही जवाब दिया जो वो इमाम हसन रदी अल्लाह को दे चुका था शहीद क़रबला बला इमाम हुसैन रदी अल्लाह तु ने उससे फ़रमाया भाईजान ने क्या था फरमाया है उसने अर्ज़ किया एक सौ दिनार आप रदी अल्लाह ते बड़े भाई से बराबरी को ना पसंद फरमाते हुए उसे नाइन्टी नाइन नड़िन्नवे दिनार यानी सोने के सिक्के अता फ़रमा दिए फिर वो शख्स सईदना अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह तहमां के पास आया और सवाल किया आप रदी अल्लाह तुम बग़ैर कुछ पूछे उसे सात दिनार दे दिए उसने इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ील्ल्ला तुम के पास जाने और इनकी याता का सारा वाक़ बयान किया तो सैदना आब्दुल्ला रजी अल्लाह तरमाया तजुब है तुझ पर तू मुझे उनकी मिसल बना रहा है बेशक वो दोनों तो इलम और माल के दरिया हैं अल्ला पर अल्लाह रबुल्ज़त की उन पर राहमत हो उनके सदक़े हमारी बेहिसब मत हो आमीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सखावत भी तेरे घर की इनायत भी तेरे घर की तेरे दर का सवाली झोलियाँ भर भर के लाता है अल हबीब मुहम्मद तो इमाम अली मक़ाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह का अपने प्यारे प्यारे भाईजान इमाम हसन मुजतबा रज़ी अल्लाह तुस् महबत का अंदाज और अदब और तज़ीम तो देखी काश हम भी अपने बड़ों का अदब करें इस्लाम में बड़े भाई का बड़ा मकाम है जिस तरह छोटे भाई को बड़े भाई का अहतराम करना चाहिए इसी तरह बड़े भाई को भी छोटे भाई से शफकत और महबत बरा सलूक करना चाहिए क्योंकि बड़ा भाई वालिद की जगह होता है मुस्तफ़ा जान रत सल्हम का फ़रमान रहमत निशान है बड़े भाई का हक छोटे भाई पर ऐसा है जैसे वालिद का हक औलाद पर अगर घर में सभी एक दूसरे के हकूक़ का ख्याल रखें और उनसे अदब से अहतराम के साथ पेश आएँ तो घर में प्यारा बड़ा प्यार बड़ा माहौल बन सकता है आजकल घरेलू झगड़ों का एक बहुत बड़ा सबब यह भी है कि एक दूसरे के हकूक़ का ख्याल दिल से ख़त्म होता जा रहा है बड़े की छोटे पर शफकत नहीं छोटे को बड़े का एहतराम नहीं नतीजतन घरों का माहौल हमारे सामने है इसी तरह बड़ी बहन को छोटी बहन से और छोटी बहन को बड़ी बहन से महब्बत बरा सलूक करना चाहिए आ, वरना वालिदैन के जीते जी तो जैसे तैसे वक़्त गुजर जाता है लेकिन वालिदैन की वफात के बाद या अपनी शादियों के बाद सगे भाई बहनों में भी बड़ी दूरियां पैदा हो जाती हैं घर में प्यार और महब्बत बड़ा माहौल बनाने में वालदेन का किरदार बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है अगर माँ बाप बच्चों को बचपन ही से एक दूसरे से प्यार और महबत करने एक दूसरे का ख्याल रखने के बारे में नरमी और शफक़त से समझाते रहें तो इन शल बचपन ही से घर में अच्छा माहौल बनेगा और घर अमन का गहवारा बन जाएगा अल्लाह पाक नवास रसूल इमाम हुसैन इमाम हसन मुजतबारदी अल्ला नुमा इनके सद के हमारे घरों को बेहतर बनाए प्यार और महब्बत की फ़िज़ा को कायम दायम फ़रमाए एक दूसरे का अदबराम करने की तोफ़ी क़ता फ़रमाए आमीन बिजा नबीम सल वसम